जय हिंद दोस्तों, मैं आपका दोस्त संजय साहब। आपकी एक पोस्ट, आपका एक शेयर उन बेजुबानों के जंगलों को कटने से, उनके घर को बर्बाद होने से बचा सकता है, क्योंकि उनकी तो आवाज़ ही नहीं है। वो हमसे उम्मीद लगा के बैठे हुए हैं कि आप लोग हमारे जंगल को, हमारे घर को बचाने के लिए प्रयास करें। मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप इतनी पोस्ट शेयर करते हैं इंस्टाग्राम पे, एक पोस्ट प्लीज़ उन बेजुबानों के लिए पोस्ट करें, शेयर करें, ताकि उन बेजुबानों का जो जंगल हैदराबाद में कट रहा है उसको बचाया जा सके। प्लीज़ इस वीडियो को या आप अपनी तरफ से भी पोस्ट करके उनके जंगल को, उनके घर को बचाने के लिए प्रयास करें, क्योंकि वो भाग रहे हैं, डर रहे हैं और यहाँ वहाँ मदद मांगने के लिए पहुँच रहे हैं। आप प्लीज़ जितना हो सके अपनी तरफ से मदद करने का प्रयास करें। जय हिंद, जय भारत।